ఈ సమావేశానికి ఈరోజు పత్రికలతో పత్రికా విలేకరులతో మాట్లాడడానికి చేసిన పెద్దలు ప్రజలకు కూర్చున్నారు వారితో పాటు వారి పక్కన మన సభ్యులు ప్రేవ నాయకులు ధర్బా సుదారాయణ గారు వారి పక్కన భారతీయ జనతా పార్టీ రాష్ట్ర ప్రధాన కార్యదర్శి ప్రదీప్ గారు అలాగే మధ్యలో నేను జిల్లా అధ్యక్షులు దినేష్ కులాచార్య గారు నా పక్కన గవర్నర్ రాష్ట్ర కార్యదర్శి పల్లె రంగారెడ్డి గారు వారి పక్కన ವೆಂಕಟರ ಮನ ಪಾರ್ ಕನ್ವೀನರ್ ಗಾರು ಅಲ್ಲೇ ಗದ್ದಮೋಹನ ಗಾರ ವಾರ ಪಕ್ಕನ ನಾಗೋರ್ ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾರಾಯಣ ಗಾರ ಅರ್ಬನ್ ಪವರ್ಮೆಂಟ್ ಗಾರ ಪಕ್ಕ ಪ್ರಧಾನ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಕೊತ್ತಂಗ ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾರಾಯಣ ಗಾರು ಈ ಗೋ ಕನ್ವೀನರ್ ಅಸೆಂಬ್ಲಿ ನಾರಾಯಣ ಯಾದವ್ ಗಾರು ಓಬಿ ಸಿ ಮೋರ್ಚಾ ರಾಷ್ಟ್ರ ನಾಯಕರು ಸ್ವಾಮಿ ಯಾದವ್ ಗಾರು ವೇದಿಕೆ ಮೀದ ಉನ್ನ ಪೆದ್ದರೂ ಮೇಲೆ लगभग पाँच से दस मिनट का मेरा प्रवास भी हुआ है कार्यकर्ताओं के साथ बैठक हुआ है जनता के साथ भी मेरा संवाद हुआ है पूरे माहौल देश का और तेलंगाना का एक तो माहौल बना है खास करके दक्षिण भारत में भारतीय जनता पार्टी का सबसे ज़्यादा रुझान कर्नाटक और तो तेलंगाना आज लगभग पहले चरण का मतदान बहुत कई बार है यहाँ तो तेरह तारीख पर है अभी एक महीना बाकी है लेकिन जो तो माहौल तेलंगाना में तीन महीने के बाद मैं यहाँ पे सब चुनाव में यहाँ थाबाद और निजानाबाद के बीस विधायक जो एम एल के प्रभारी के नाते मैंने लगभग चालीस दिन यहाँ पे रहकर काम किया उस समय का माहौल और आज का माहौल जमीन आसमान का है। जो माहौल बनाए उसके हिसाब से मैं कह रहा हूँ तेलंगाना का जो सत्रह सीट पे चुनाव हो रहा है उसमें निश्चित रूप से आज की तारीख में बारह से ज्यादा सीटें जीती और ऐसे ही माहौल और बनते गया तो और भी दो तीन जो हमने फोकस कर रहे हैं जो तो पंद्रह का टारगेट है निश्चित रूप से वो भी हासिल कर सकते हैं ऐसे माहौल पर है। लेकिन बारह तो निश्चित रूप से हम पूरे देश का माहौल जो बन गया है आज जो मोदी जी ने नारा दिया है तीन सौ सत्तर उससे भी ज़्यादा सीटें हमारे पास आएंगी और नॉर्थ ईस्ट में या पश्चिम बंगाल में और खास करके साउथ इंडिया में तमिलनाडु से लेकर जो माहौल बना है उसके कारण पूरे देश में ही किनारा है बीजेपी और मोदी एक तरफ मोदी जी है और दूसरी तरफ राहुल गांधी जी हैं ये तो चुनाव विकास और विनाशील को संघर्षों की चुनाव है विकास मोदी जी है, है और दूसरी बात जो दस साल की उपलब्धियां हैं मोदी जी की उसी के आधार पर हम चुनाव लड़ रहे हैं और जनता इस दस सालों की तो मोदी जी का कार्यकाल से बहुत खुश है और वो चाहते हैं कि फिर एक बार मोदी सरकार बने और जो बचे कुछ काम है उसको भी पूरा करें देश की राजनीति में आज बीजेपी के मुकाबले कोई पार्टी खड़ी नहीं है और ख़ास करके कर्नाटक और तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार है प्रदेश की सरकार इस चुनाव के बाद में जो पचास के आसपास आज कांग्रेस की सीटें हैं तो चुनाव के बाद बीस पैंतीस पे आके और मैं जानता हूँ यहाँ दस दिन का मेरा प्रवास और संपर्क और संवाद के कारण पे में बैठे हैं कांग्रेस में उसके कारण उनका भी खमियाजा उनको खोलना पड़ता है और कांग्रेस की जो मल्लिकार्जुन खर्गे जी का स्टेटमेंट के ऊपर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ कि उनके पास बैंक अकाउंट सीधो गए ऐसे नारा लगा के कर्नाटक और आंध्रा को ढूंढने का एक प्रयास कर रहे हैं उसी के हिसाब से आपके राज्य में रेवंत टैक्स रखने लगाए है उसी के माध्यम से पैसा यहाँ से देंगे पूरे भारत में अपने पार्टी पर इकट्ठा करने का एक जरिया है लेकिन बैंक ए तेलंगाना को बनाने का प्रयास कांग्रेस के लोगों ने कर रहे तो मेरा विश्वास है एक मोदी जी का नेतृत्व और प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का जो संगठन पिछले तीन महीने में चुनाव के बाद में चुनाव विधायक चुनाव के बाद में जो संगठन बनी है और जो माहौल बना है उसके हिसाब से निश्चित रूप से हमें फायदा मिल रहा है उसी तरह बी आर एस का राजनीति मेरे ख्याल से पूरे प्रदेश फुणे में आज बी आर एस जितने भी वोटर्स हैं या कार्यकर्ता है वो बीजेपी में शामिल हो रहे हैं और वोटर्स के रुझान भारतीय जनता पार्टी के हो रहे हैं तो मेरा न कहना है कि तेलंगाना ये चुनाव जो है लोकसभा का ये आने वाले दिनों में एक टर्निंग पॉइंट रहेगा बिजली तो हम आशा करते हैं निश्चित रूप से हम जो बारह एक तय किया गया है पहले आठ हम समझ रहे थे लेकिन माहौल जैसे बन में आज हर सर्वे रिपोर्ट से ज़्यादा जो भी सर्वे रिपोर्ट है कोई दस बता रहे कोई बारह बता रहे कोई आठ बता रहे लेकिन माहौल जो बनाया जो जनता का जो ध्यान का जो रूड है उसके हिसाब से भारत निश्चित रूप से तो यहाँ के सांसद है यहाँ के जो कार्यकर्ता है विधायक है उनके कारण फिर एक बार हमारे शीशे यहाँ पे मिलेगी और जो नेतृत्व तो है आज जो तो चुनाव चल रहा है पूरे देश में मोदी बना राहुल गांधी एक तरफ आप कांग्रेस को चाहते हैं तो राहुल गांधी जी को जाएगा वोट और मोदी वो जी को जाते तो बीजेपी को आएगा वोट तो यही माहौल हर देश में है और यहीं पे भी चुनाव जो है प्रदेश का नहीं है चुनाव राष्ट्र तो का है इसलिए राष्ट्रीय मुद्दे पर यहाँ चुनाव लड़ने का प्रयास हो रहा है का हमारे पास है मोदी जीवन वो नहीं हटा सकते जनता के पास बन बन बना है जनता मन ने बना लिया है सरकार बना पार्टी का जनता तेलंगाना चुनाव मोदी मोदी ప్రజలందరూ కూడా గమనిస్తూ ఉన్నారు కాంగ్రెస్ ఓటేస్తే రాహుల్ గాంధీ కుటుంబం బాగుపడుతుంది టిఆర్ఎస్ అయితే లేనే అయినా కానీ టీఆర్ఎస్ ఓటేస్తే కేసీఆర్ కుటుంబం బాగుపడుతుంది భారతీయ జనతా పార్టీ కమలపు ఓటేస్తే దేశం బాగుపడుతుంది దేశం ఏదైతే బహానాంలో అకౌంట్ అని సీట్ చేసిండ్రు అనేది పచ్చి అబద్ధపతి కేవలం రేవంత్ రెడ్డి ట్యాక్స్ కోసమే ఈ మహానా నాటకాలు నాటకాలు అట్లా కాంగ్రెస్ అందరికీ మించిన పేరు అయినా కానీ దేశ దేశాన్ని దోచుకున్న వాళ్ళందరూ కూడా ఒకటైతా ఉన్నారు కేవలం మోడీని ఒడుకు అది చరిత్ర సృష్టించే ఫలితాలు మనకు రాబోతూ ఉన్నాయి మూడవసారి నరేంద్ర మోడీ ఔరేఫ్బార్ దిరేక్బార్ బిజెపి ఇస్బాద్ చార్సోపా ఇది భారతీయ జనతా పార్టీ లో ప్రజలు ఎక్కడ చూసినా కానీ భారతీయ జనతా పార్టీని చెప్పేయాలి ఎందుకంటే ధర్మం నిలబడాలన్నా దేశం అభివృద్ధి చెందాలన్నా రాబోయే తరాలు బాగుపడాలన్నా ప్రజలందరూ కూడా భారతీయ జనతా పార్టీ పైన విశ్వశిస్తావు మోడీ గారి పైన తప్పకుండా అందరి ఆశీర్వాదంతో తెలంగాణలో పన్నెండు సీట్ల పైన తిరగడం ఖాయం